नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त अभिजीत आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ हमारे यूट्यूब चैनल मास्टरमाइंड टेक में। तो दोस्तों, हमारी जो हीरो की और हीरो होंडा की जो भी बेसिक गाड़ियाँ है, जिसमें स्प्लेंडर है, पैशन है, 3D डाउन है, 3D डिलक्स है, स्प्लेंडर प्रो है, पैशन प्रो है और भी 3D डाउन वगैरह बहुत सी गाड़ियाँ है जिसमें एक ही टाइप का इंजन लगा होता है। उसमें दोस्तों टाइमिंग चेन का एक नॉइस आता है और वो नॉइस हम एकदम सिंपल ही घर में ही वो ख़त्म कर सकते हैं, वो क्लियर कर सकते हैं। ये कैसे करना है ये मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले ये टाइमिंग चेन का नॉइस कैसे आता है ये मैं आपको समझाऊंगा और उसके बाद में प्रोसीजर बताऊंगा क्या क्या करना है। मास्टरमाइंड टेक चैनल को और बेल आइकन को दबाइए हमारे टेक्निकल वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। अब मैं गाड़ी चालू करके आपको नॉइस सुनाता हूँ। ये देखो इधर से आवाज़ आएगा कट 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 करके। ये देखो कितना आवाज़ आ रहा है और ये आवाज़ हमें गाड़ी चलाते समय बहुत इरिटेट करता है। अभी मैं प्रोसीजर बताऊंगा क्या क्या खोलना है। ज़्यादा कुछ खोलना नहीं है, आप खुद घर में भी कर सकते हो, इतना सिंपल है। इधर एक 14 नंबर का बोल्ट होता है, वो हमें निकाल के ले लेना है। ये देखो वो निकालने पे थोड़ा सा ऑयल आएगा, ज़्यादा नहीं आएगा। वैसे गिर जाता है तो भी चलता है, या फिर आप नीचे कुछ लगा सकते हो पकड़ने के लिए। ये देखो इसमें एक स्प्रिंग होती है और ये पाइप होता है, ठीक है। ये हमें अच्छे से क्लीन करके ले लेना है। और ये स्प्रिंग है, इसका टेंशन थोड़ा सा बढ़ाना है क्योंकि दोस्तों ये स्प्रिंग का टेंशन थोड़ा कम हो जाता है, इसलिए टाइमिंग चेन आवाज़ करती है। ये टाइमिंग चेन का टेंशनर होता है, ये टाइमिंग चेन टाइट रखने का काम करता है और ये अच्छे से क्लीन करके लेना है। ये देखो ये मैंने क्लीन कर दिया है और इधर ऐसे लगा दिया है। और स्प्रिंग का टेंशन भी थोड़ा सा बढ़ाना है, जितना मैंने बढ़ाया, और पूरी क्लीन करके लेनी है। या फिर आप डीजल या पेट्रोल से भी ये क्लीन करके ले सकते हो। ये क्लीन करने के बाद हमें पूरा इसमें लगा देना है। ये लगाने के बाद ये जो बोल्ट मैंने निकाला था वो टाइट करके ले लिया। अब क्या करना है दोस्तों, अब हमें चाबी बंद करके ही 4 या 5 किक ऐसे ही मारने हैं। गाड़ी को चालू नहीं होने देना है क्योंकि उससे क्या होता है, चेन ऑटोमेटिकली सेट हो जाती है और उसके बाद गाड़ी चालू करनी है। अब मैं 4 या 5 किक ऐसे ही मार के ले लूँगा चाबी बंद करके, ठीक है। और उसके बाद आपको मैं आवाज़ सुनाऊँगा गाड़ी चालू। अब मैं ऐसे ही किक्स मार के लेता हूँ 4-5। चाबी बंद रखी है मैंने। दोस्तों जब भी हम ये सेट करते हैं ना टाइमिंग चेन, उसके बाद लगाने पर थोड़ी ज़्यादा भी आवाज़ कर सकते हैं टाइमिंग चेन। वो घबरा ही नहीं, ज़्यादा आवाज़ करने लगी तो गाड़ी एक 5 मिनट बंद रखिए, उसके बाद चालू कीजिए, एकदम प्रॉपर हो जाएगा। क्योंकि वो जो टेंशनर है ना, उसे ऑटोमेटिकली सेट होने में थोड़ा टाइम देना है हमें। ये देखो अब मैं गाड़ी की चाबी चालू करता हूँ और चालू करके दिखाता हूँ इंजन। ये देखो दोस्तों टाइमिंग चेन का जो आवाज़ है ये पूरी तरह चला गया है। ये देखो ज़रा भी टाइमिंग चेन का आवाज़ नहीं आ रहा है। तो दोस्तों आशा करता हूँ ये वीडियो आपको बहुत अच्छा लगा हो। दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो ये वीडियो है ये लाइक तो कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए, ताकि उनको भी पता चले कि टाइमिंग चेन कैसे सेट करते हैं और उनके भी कुछ पैसे बच जाए। क्योंकि टाइमिंग चेन चेंज करने में कोई भी मैकेनिक हमसे 1000 रुपये तक ले लेता है पूरी चेन नहीं डालने में। तो दोस्तों नहीं डालने से ये जो ट्रिक है ये बहुत काम करती है और कुछ प्रॉब्लम नहीं आता गाड़ी में। तो दोस्तों अगर आपने ये चैनल मेरा सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल भी सब्सक्राइब कर दीजिए, ताकि ऐसे ही नए नए वीडियो में इस चैनल पे डालता रहूँगा। ये वीडियो देखने के लिए और आपका कीमती समय देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।